जय हिंद दोस्तों, यदि आपको EMRS जैसे टाइपिंग के लिए शॉर्ट लिस्ट किया गया है तो अब आप इस वीडियो के माध्यम से अपनी टाइपिंग की स्पीड को बढ़ा सकते हैं। इसमें हम आपको बताएंगे कैसे वेबसाइट के बारे में जिसके माध्यम से आप टाइपिंग सीख कर अपनी स्पीड को जो है जितना चाहे उतना कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए मांगा गया है 35 वर्ड पर मिनट इन इंग्लिश और 30 वर्ड पर मिनट इन हिंदी। तो आपको हम यहाँ पे सजेस्ट करेंगे कि आप इंग्लिश ही करिएगा, क्योंकि हिंदी में फांट का जो है बहुत इशू होता है। कोई मंगल फांट मांगता है, कोई कीर्तिदेव मांगता है। तो यहाँ पे जब अथवा लगाया गया है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप एक इसमें से करिएगा, तो आप इंग्लिश वाला ही करिएगा। अब आपको ले चलते हैं हम वेबसाइट पे। तो इस वेबसाइट का नाम है ratatype.com। अगर आपने इसका नाम सुना है तो अच्छी बात है, नहीं सुना है तो हम आपको बता दे रहे हैं ratatype.com। इसकी खास बात यह है कि आपको यहाँ पे फ्री में सब कुछ सीखने को मिलता है। इसमें आपको बेसिक लेसन भी दिए गए हैं। देखिए लर्न पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सिखाया जाता है किस तरह से आपको टच टाइपिंग करना है, किस तरह से बैठना है। देख सकते हैं सीधे यहाँ पे बैठना है, पैर को एकदम 90 डिग्री में करके शरीर को सीधा रख के बैठना है, हाथ को भी एकदम सीधा रखना है। 40 से 45 सेंटीमीटर 45 से 75 सेंटीमीटर का डिस्टेंस होना चाहिए आपकी स्क्रीन और आपके जो बैठे अपनी आँख के बीच। और यहाँ पे देखिए होम रो की पोजीशन, किस तरह से आपको फिंगर रखना है ASTF पे और इधर से सेमीकोलन LK J पे। ठीक, ये हम आपको बताएंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। उसके बाद फिंगर आपको जो है देख सकते हैं किस तरह से। डोंट लुक एट द कीज, जब आप टाइपिंग करें तो आप फिंगर को ना देखें, सीधे आपको राइट स्क्रीन पर देखना होता है। और यहाँ पे आपको प्रोग्रेस का भी दिखाया जाता है, किस तरह से आप कितने टाइप कर रहे हैं, किस टेस्ट में आपने कितने एक्यूरेसी के साथ टाइपिंग की है, सब कुछ यहाँ पे दिखाया जाता है। और लास्ट में आपको एक सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। यदि आप इसके सर्टिफिकेट टाइपिंग को जो है सारे टेस्ट को कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। तो इसकी खास बात है। ये देखिए कुछ इस तरह का सर्टिफिकेट होता है जहाँ पे नाम लिखा रहता है और आपकी स्पीड भी दी रहती है। ठीक, यदि आप इस पर अपना अकाउंट बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करेंगे, साइन अप करेंगे, बेसिक डिटेल आप यहाँ पे फिल करेंगे, आप साइन इन हो जाएंगे। अगर नहीं कर रहे हैं आप साइन अप तो यहाँ पे डायरेक्ट आप गूगल के थ्रू भी इसे लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए हम गूगल के थ्रू ही लॉगिन कर लेते हैं। अब दोस्तों जब आप लॉगिन हो जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ड्रीम जॉब विथ अंकित, हमने ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन किया है। तो यहाँ पे आपको लेसन दिखाई देगा। ये लेसन देख सकते हैं, टोटल यहाँ पे 15 लेसन दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पे हम 15 लेसन में आपको यहाँ पे पूरा सीखना है। तो एक बार फिर से हम यहाँ पे, अब यहाँ पे आप राइट साइड में देखेंगे तो यहाँ पे माई सर्टिफिकेट पे आप जाके सर्टिफिकेट निकाल सकते हैं। यहाँ पे आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं कि हमने कितना यहाँ पे क्या क्या किया है। जैसे कि यहाँ पे देखिए इंग्लिश फॉर बिगिनर में टोटल 19 लेसन है, जिसमें से अभी हमने कुछ भी नहीं किया। अभी हमने तुरंत अकाउंट यहाँ पे बनाया हुआ है, यानी तुरंत हम लॉगिन हुए हैं। जब देखिए यहाँ पे टोटल लेसन अभी सभी अनलॉक दिखा रहे हैं। जैसे जैसे आप इसे पूरा करते जाएंगे आपका लेसन जो है अनलॉक होता चला जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमारी होम रो शुरू हो चुकी है। होम रो की टाइपिंग के लिए हम यहाँ पे ASDF 4 अपने चारों फिंगर इस तरह से रखते हैं, इसको A पे, उसके बाद उसके बगल वाली को S पे, फिर बीच वाली को D पे और इंडेक्स फिंगर को हम F पे रखते हैं। उसी तरह से इधर से सेमीकोलन LK J रखते हैं, फिर इसी को हम टाइप करते हैं। जैसे कि मान लो यहाँ पे हमको JJ टाइप करना है तो हम इस तरह से टाइप करेंगे। देखिए हमारा J टाइप हो चुका है। टाइपिंग स्पीड 143 वर्ड पर मिनट गई हुई है। अब नेक्स्ट करेंगे, अगला वर्ड फिर आ गया है J स्पेस JJ स्पेस JJJ। जब इसको आप बार बार करेंगे तो ऑटोमेटिक आपको जो है याद हो जाएगा। ठीक, देख सकते हैं जैसे जैसे आप एक्सरसाइज कंप्लीट करते जाएंगे ऊपर देखेंगे यहाँ पे लेसन 4 ऑफ एक्सरसाइज 4 ऑफ लेसन 1, यानी पहले लेसन की हम चौथी एक्सरसाइज पे चल रहे हैं। जैसे जैसे आप इसको पूरा करते जाएंगे आपका अगले लेसन में आप बढ़ते चले जाएंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं हमने लेसन को भी कंप्लीट किया है। अब हम आ गए हैं लेसन 5 एक्सरसाइज 5 ऑफ लेसन 1। अब इसमें हमारा J और FF का कॉम्बिनेशन दिया गया है। तो इसमें आपको बेसिक से सिखाया जाता है
अगर आप कभी टाइपिंग नहीं सीखे हैं तो भी आप जो है आसानी से सीख सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे अभी ये होम रो चल रहा है। अब मिक्स करके दे रहा है उसी में जे सारी जो है की अभी F और J के साथ यहाँ पे टाइपिंग हमारी हो रही है। सिर्फ 2 ही वर्ड को लेकर के अभी भी देखिए वही चल रहा है। अब लेसन हम यहाँ पे आ गए हैं एक्सरसाइज 7 लेसन 1। ये बार बार मेरा लेसन आ जा रहा है, गलत टाइप करेंगे तो रेड हो जाता है। (32 वर्ड पर मिनट। अब यहाँ देखिए दिखा रहा है यू हैव जस्ट फिनिश लेसन 1। आपने लेसन 1 को कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे आ गया है उसके ऊपर वाले यहाँ पे लेसन, उसके ऊपर वाली रो यहाँ पे आ गई है जो कि है आर वाली। इस वाले वर्ड को यहाँ पे हाईलाइट किया जा रहा है। तो ये हमने टाइप कर दिया। यानी अभी ये इंडेक्स फिंगर से टाइपिंग करवा रहा है आपकी, सिर्फ एक ही फिंगर से टाइपिंग यहाँ पे की जा रही है। देख सकते हैं। अब ये उसके बगल वाली फिंगर, ये भी आपके इंडेक्स फिंगर ही टाइपिंग करेगी इसका भी। तो यहाँ पे TT भी उसी से प्रिंट होता है। तो इस तरह से जैसे जैसे आप यहाँ पे करते जाएंगे एक्सरसाइज, उसी तरह से बढ़ता चला जाएगा। ठीक, टोटल 19 लेसन जब आप कंप्लीट कर लेंगे तो फिर आपको टाइपिंग के लिए यहाँ पे एक सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। हम आपको दिखाते हैं। अब दोस्तों जब आप पूरे लेसन कंप्लीट कर लेंगे तो यहाँ पे देखिए दिखा रहा है लेसन 19 ऑफ फ्रॉम 19, यानी पूरे कंप्लीट हो चुके हैं। और सर्टिफिकेट यहाँ पे देखिए दिखा रहा है। अब आप सर्टिफिकेट और देखना चाहते हैं तो यहाँ पे जाएंगे, माई सर्टिफिकेट पे आप क्लिक करेंगे। अब दोस्तों देख सकते हैं ये हमारा सर्टिफिकेट है जो कि 58.6 वर्ड पर मिनट का यहाँ पे सर्टिफिकेट हमें मिला हुआ है। अब इसे देखने के लिए यहाँ पे जाएंगे, माई सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट शो हो जाएगा। अगर आप अपनी स्पीड को और बढ़ाना चाहते हैं तो आप अपनी स्पीड को बढ़ा भी सकते हैं। ये टाइपिंग हमने 1 नवंबर 2023 को की थी जो कि हमारा 58 वर्ड पर मिनट यहाँ पे आया हुआ था। अब ये हमारा जो यहाँ पे सिल्वर है, आप इसके ऊपर जाएंगे तो आपको गोल्ड भी मिल सकता है सर्टिफिकेट। जैसे जैसे आप करेंगे आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट इशू करता चला जाता है। आप सर्टिफिकेट के रिजल्ट को भी देख सकते हैं। यहाँ पे कितने टाइप आपने यहाँ पे कब कब टाइपिंग की है, सब कुछ आपको यहाँ पे दिखा जाएगा। ठीक, और यहाँ पे आप एजुकेशन रिजल्ट पे जाके देख सकते हैं कि आपने जिस भी लेसन को यहाँ पे किया हुआ है उसमें आपने क्या क्या कंप्लीट किया हुआ है, सब आपको यहाँ पे दिखाई देगा। देखिए जिस समय हमने किया था उस समय यहाँ पे 19 लेसन नहीं थे, कुछ यहाँ पे लेसन अभी नए जोड़े गए हैं। इस वजह से यहाँ पे कुछ हमारे यहाँ खाली खाली आ रहा है। फिलहाल हमने सबको जो है टाइपिंग कर लिया है, तभी हमें सर्टिफिकेट मिला हुआ है। आप भी करिएगा तो 1-2 दिन में आपका कंप्लीट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं 58.6 वर्ड पर मिनट। बाकी आशा करते हैं आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। अगर फिर भी कोई कन्फ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसको हमने यहाँ पे लॉग आउट कर दिया है। एक वेबसाइट और आपको बताते हैं, यदि आपकी टाइपिंग अगर आप सीख गए हैं, आपको प्रैक्टिस करना है, तो उसका नाम है 10fastfinger.com। इस पे आप आएंगे, स्टार्ट टाइपिंग टेस्ट करेंगे। आपको यहाँ पे 1-1 मिनट के छोटे छोटे पैसेज मिलते हैं। इसको आप टाइपिंग कर करके आप जो है अपनी स्पीड को बढ़ा सकते हैं। बाकी मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई कन्फ्यूजन है तो आपको कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए भाई टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।